और अब रुक करेंगे कराची के इलाके न्यू कराची का आपको बताएं कि न्यू कराची मदीना कॉलोनी में तबाह हाल निजाम ने इलाके को खंडरात में तब्दील कर दिया है जबकि ओवरफ्लो होने से जगह जगह गटर उबल पड़े हैं गंदा पानी सड़कों पर बहने से मुसाफिरों को मुश्किल का सामना है अहले इलाका का पैदल आना जाना भी महाल हो गया मजदूर तफसी क्या है बरह जान लेते हैं अहमरिस से अहमर इस बताएगा कैसे मनासर देख रहे हैं इलाके में हाजब बल्दियाती इंतबात के लिए शहर कराची में एक जानब सियासी गहमा गहमी हम देखते हैं किरूज पर है लेकिन दूसरी जानब हम देखते हैं कि, कि वही कराची के शहरी कराची के बासी तमाम बुनियादी सहूलियात और जरूरियात से महरूम है अगर बात कर ली जाए कराची के मसाइल के हवाले से तो हर गुजरते दिन के साथ बजाय उनमें कमी आती उनमें मजीद इजाफा होता चला जा रहा है मैसे तो कराची जिस मकाम और जिस कोने से रिपोर्ट कर रहा हो या न्यू कराची कि मदीना कॉलोनी और यहाँ पर हम देखते हैं कि सीवरेज का नकारा निज़ाम यहाँ के मकीनों के लिए ऊपर जो है मुसलत है जिसकी वजह से ना सिर्फ ट्रैफिक की रवानी मुतासर है बल्कि हम देखते हैं कि जो कि दाए जाने वाली सड़क है वो ट्रैफिक के लिए मुकम्मल तौर पर बंद हो चुकी है यहाँ पर हमारे साथ कुछ अहले इलाका मौजूद हैं इनसे हम जाने के हमारे से खबर मौजूद है अच्छा मोहतरमा बताइएगा कितना वक्त हो गया इसी तरीके से सीवरेज का पानी सड़क की जीनत बना हुआ है आना जाना कितना दुशवार एक दो महीने हो गए हम बहुत परेशान है ऊपर से यहाँ पर गैस नहीं है कोई देखने वाला नहीं है ये रोटियाँ होटल से आती है इनमें गुजारा नहीं होता ये खाना ये रोटियाँ देखे ये देखे बच्चे लेकर आए हम लोग और इसमें पूरा भी नहीं पड़ता बिल्कुल सहूलियात का फुकदार है अच्छा बाबा बलजाती इलेक्शन सर पर पंद्रह जनवरी को बलजाती इतखा होने जा रहे हैं किस तरीके से जो है डिलीवर करेंगे तो यकीनी तौर पर वोट मिलेगा ना तो किसको वोट देने जा रहे हैं बलजाती इंतखबा में कोई मसाइल हल हो रहे हैं यहाँ पर यार वोट वोट उसको दें कोई पहले इसको कराए तो सही काम तो कराएगा यहाँ पे कोई, कोई काम करा रहा है वोट लेने तो आ जाएंगे अभी सारे तैयारी करके बैठे हैं कोई किसी को वोट नहीं देगा पहले इसको हल कराए मसले को फिर इनशाला वोट भी देंगे उसी को देंगे वोट जो इस मसले को हल करा देंगे क्योंकि कराची के, के वासी का वाजह तौर तो पर यह मौका बना है कि जो इनके मसाइल हल करेगा बलदियाती इंतबात में जो कि पंद्रह जनवरी को शेर कराची में होने हैं उन्हीं को वोट दिया जाएगा मैं अपने कैमरा मैन से यह ताबि से कहूँगा एक नज़र अगर आप सड़क पर दिखा सके, तो बखूबी जहाँ तक नजर दौड़ाई जाए तहद निगाह सीवरेज का काला पानी ही हमें दिखाई देता है शेर कराची में इन दिनों बरसात तो नहीं आई है लेकिन काला पानी जरूर आ गया है गटर उबल पड़े हैं नाले ओवर फ्लू हो चुके हैं और ताते निगाह सिर्फ सेवरिचा काला पानी हमें दिखाई देता है बदबू इतनी है गंदगी इतनी ज़्यादा है कि यहाँ पर हमारा खड़ा होना मुहाल है सांस लेना दुशवार है इसी तरीके से लोगों के घरों के बाहर जिस तरीके से दो दो फुट पानी खड़ा है तो लोगों का घरों के अंदर आना जाना यकीनी तौर पर हमें माहौल और दुशारी दिखाई देता है वाटर एंड सर्विस बोर्ड की बात कर ली जाए तो यकीनी तौर पर जो किसी हुकूमत का मातहत इदारा है उसने काम के मसाइल हल करने के हवाले से अपने दोनों हाथ खड़े कर रखे हैं अगर बात कर ली जाए सिलसोलिड वेस्ट मैनेजमेंट के हवाले से जिसका काम है कचरे की मंतली को बर्बत यकीनी बनाना तो उसने भी हम देखते हैं कि गैर संजीदगी का मुजाहरों उसकी जानव से किया जा रहा है अगर डी एम सीज की बात कर ली जाए तो यकी तौर तो पर वो फोनकर ओनर होती है हमें दिखाई देती है लेकिन मसाइल हल करने वाला कोई नहीं है मुख्तलि सियासी जमात शहर में अखीरी तौर पर मौजूद है एम के पाकिस्तान हो पाक सर जमीन पार्टी हो तहरीक इंसाफ हो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हो या नू की हुकूमत हो मरकजी शाहराहों पर अब देखें सरकार की जानी से तरकिया काम हो रहे हैं लेकिन अंदरूनी इलाकों को बैर मददगार छोड़ रखा है मदीना कॉलोनी यकी तौर पर मसाइल में घिरी है जरूरत अभी सबर की है फौरी तौर पर जिस तरीके से तो बल्दियाती इंतबारीब आ रहे हैं वैसे वैसे इनके मसाइल हल किए जाए ताकि यकीनी तौर पर जब मसाइल हल होंगे इनको डिलीवर्ट किया जाएगा इनकी बुनियादी सहूलियत ज़रूरिया तो उसके बाद ही यकीनी तौर पर आ, उनको वोट मिलेगा कोई भी सियासी जमात हो पहले इलाका खासा नाला है परेशानी के आल में मुबला जरूरत सफर की फौरी तौर पर न सिर्फ यहाँ पर सेवरेज की नई लाच की तस्दीक की जाए वहीं जो कि ओवर पुलू नाले हैं उनकी बस सफाई के यकीनी बनाया जाए ताकि यहाँ के रहने वालों के इलाके की वालों की जिंदगी बगैर किसी दुशारी के, के परेशानी के गुजर सके जी अहमद अहमदाख हमें बराह रास्त तफसलत बता रहे थे आपका बेहद शुक्रिया